नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित कुमार एक बार फिर से अपने YouTube चैनल पर आपको सूचना कर देने जा रहा हूँ कि जैसे कि आपका एग्ज़ाम अब ASI पुलिस का होने वाला है। जैसे आपकी डिग्री हो चुकी है और आपका अब टाइपिंग टेस्ट बचा है, तो जिन छात्रों को और बच्चों को जिसको आना है, हमसे संपर्क करें और उनका टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट कर देंगे। हमने अपने यहाँ टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट कर दिया है। ASI पुलिस ने टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट कर दिया है। आपको आना हो, आप संपर्क कर सकते हैं हमसे। धन्यवाद।